due to political reason they are putting fingers. Today there is a categorical answer from government. Due to Supreme Court's guidance and the instruction, single examination, all India pattern examination is very successfully on. And regarding Shri Tamil Nadu, sir, Sir, question number 16. Sir. No, how can same. Same question. सर एन के प्रेमचंद जी आप प्रश्न नहीं करना एन के प्रेमचंदन जी सर प्लीज सर द बेसिक इश्यू बिफोर अस इज द क्रेडिबिलिटी ऑफ द कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन हैज ऑलरेडी बीन लॉस्ट सर 24 लाख्स ऑफ स्टूडेंट्स हैव अपीयर्ड फॉर द नीट यूजी एग्जामिनेशन दिस टाइम द करप्शन हैज स्टार्टेड बिगिंस फ्रॉम द डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन नाउ दिस टाइम द रजिस्ट्रेशन डेट हैज बीन एक्सटेंडेड And for correcting the Aadhaar updation, that has also been extended. And the leakage of paper has also happened in Patna. And after all these things, now the future of the students is in big danger and they are very much apprehensive. They are all approaching us as the people's representative. So the point is the CBI investigation is going on. So far, only one case is registered and one affair is registered. CBI investigation is going on and a committee has also been constituted to look into it. So our case is whether since it is a matter which is concerning the people at large, I think that this is the right forum by which this matter has to be discussed. So my question is, one question is regarding the centers of excellence like AIIMS, JIPMER, AFC, whether a separate competitive test will be conducted and in order to examine in detail whether a joint parliamentary committee be constituted so as to investigate into this matter, that is a specific question I am asking, sir. Honorable Speaker, sir, as I said in my previous reply, there is a background why this pattern of NEET examination is conducted. With utmost respect to this house, I am again politely saying, due to different views, Honorable Supreme Court has categorically twice said this centralized examination pattern has to be there. Regarding some anomalies, very government has nothing to hide. We have put all the facts in front of Supreme Court. Very right now, Supreme Court is hearing that case. It will be proper to just wait and watch what Supreme Court is giving instruction. And this house is open to any kind of discussion. Akhilesh Yadav ji, ek minute mein sabka jawab dunga aaj. Chalo beto. Adhyaksh mahoday, main aapka dhanyawad dena chahta hoon. Desh ke bahut mahatvapurn sawal par aapne mujhe puchne ka samay diya hai. अध्यक्ष महोदय ये सरकार किसी और का रिकॉर्ड बनाए ना बनाए लेकिन पेपर लीक का रिकॉर्ड जरूर ये सरकार बनाएगी अध्यक्ष महोदय मुझे इसके बैकग्राउंड में नहीं जाना है कि पूछें अध्यक्ष महोदय मुझे बैकग्राउंड में नहीं जाना है कि कब कैसे किस संस्था को बनाया गया है पूरे देश के छात्र इस पर आंदोलित थे लगातार अखबार और सीबीआई की जांच के बाद चीज़ें सामने आ रही हैं लोग पकड़े जा रहे हैं जेल भेजे जा रहे हैं मैं अध्यक्ष महोदय आपके माध्यम से पूछना चाहता हूं मंत्री जी से क्या सेंटर वाइज जिन बच्चों को सबसे ज़्यादा नंबर मिले हैं क्या उसकी सूची जारी करेंगे 30,000 सीटें जहाँ हैं कई सेंटर अध्यक्ष महोदय ऐसे हैं जहाँ 2,000-2,500 बच्चे पास हो गए हैं सरकारी सीटें 30,000 हैं कई सेंटर में 2000 से ज्यादा पास हो गए okay. कई प्रदेश के ऐसी जगह है जहां पर कुछ सेंटर से 600 से 650 से ज्यादा सबसे ज्यादा नंबर हैं okay. और अगर वो संस्था इतनी क्रेडिबल थी तो अध्यक्ष महोदय जिन सेंटर्स पे ये परीक्षा हुई उन सेंटर्स का इंफ्रास्ट्रक्चर क्या था क्या मंत्री जी ने जानकारी की थी इस बात की ओके अध्यक्ष महोदय मेरे आपके माध्यम से एक ही निवेदन है कि बिना ये मंत्री जी रहेंगे तो न्याय नहीं मिलेगा बच्चों को अध्यक्ष महोदय आदरणीय अखिलेश जी की प्रश्न का मैं विनम्रता से उत्तर देना चाहूंगा कि अभी अभी सुप्रीम कोर्ट में जो चल रहा है केस सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर दिया पूरा विद्यार्थियों की सूची को वेबसाइट में उपलब्ध करा दो
सर पिछले 3 दिन से देश भर की सारे विद्यार्थियों की लिस्ट पब्लिक डोमेन में उपलब्ध है, यह सारा चीज खुले पे है और कई प्रकार की तर्क आ चुका है। सर मैं एक अभी अभी उसमें केरल के विद्यार्थी भी अच्छे किए हैं, क्या हम यह कहेंगे भी वहां भी कुछ गड़बड़ी हुई थी? ऐसे आरोप करना, मैं देश की ग्रामीण इलाका, देश की एसटी एससी, इस बार सबसे अच्छा परफॉर्मेंस करने वाले देश की एसटी एससी ग्रामीण बैकग्राउंड आर्थिक पिछड़े लोगों की है, क्या हम उनकी मेधा को हम चुनौती देते हैं? और बाकी रहा क्वेश्चन पेपर लीक की, सर मैं शुरू से मेरा एक स्टैंड रहा राजनीति नहीं करना, लेकिन अखिलेश जी जब वहाँ दायित्व में थे उस सुबह की सर सारे सूची है कितने बार उत्तर प्रदेश में क्वेश्चन पेपर लीक हुए हैं। माननीय एक मिनट प्लीज। राहुल गांधी जी आप प्रश्न पूछना चाहते हैं? स्पीकर सर, इट्स ऑब्वियस टू द होल कंट्री दैट देर इज अ वेरी सीरियस प्रॉब्लम इन आर examination system. This is not just a question of NEET, it is in all the major examinations. Now, the minister has blamed everybody except himself. Right? I don't even think he understands the fundamentals of what is going on here. आप प्रश्न क्या है आपका? आ रहा हूँ सर। ये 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 मैं क्वेश्चन को सेटअप कर रहा हूँ। प्रश्न पूछ रहे हैं। ये the issue is that there are millions of students in this country who are extremely concerned at what is going on and who are convinced that the Indian examination system is a fraud. That is what is at stake here. Millions of people believe that if you are rich and if you have money, you can buy the Indian examination system. And by the way, and this is the same feeling that the people in the opposition have. And that is why we are asking some very simple questions to Honorable Minister. Number one, as this is a systemic issue, what exactly are you doing to fix this issue at a systemic level? Yes. That's the first question. Okay. Question mein chal raha hai. Please. अब मैं मंत्री जी मैं एक बार बोल दूं इस बात पे। चलो मंत्री जी आप शॉर्ट में जवाब दो, फिर मैं बोल ही देता हूँ। आज आप शॉर्ट में जवाब देना। अध्यक्ष महोदय, मेरे जो शिक्षा है, मेरे जो संस्कार है, मेरे जो सामाजिक जीवन है, मेरे को मेरे राज्य की, मेरे सूबे की जनता की स्वीकृति मिली है। मैं किसी की, मेरे बौद्धिक और मेरे संस्कार की सर्टिफिकेट मेरे को सारी सदन में किसी से नहीं चाहिए। देश की प्रजातंत्र में चुनके मेरे नेता प्रधानमंत्री मोदी जी को प्रधानमंत्री की भूमिका दिया है, मैं उनकी निर्णय से यहाँ उत्तर दे रहा हूँ सदन को। बाकी ये कहना चिल्लाने से सच झूठ नहीं हो जाएगा साहब। ये जो कहा गया देश की अभी की एग्जामिनेशन सिस्टम रबिश है सर, इससे दुर्भाग्यजनक बयान देश की नेता प्रतिपक्ष का कुछ नहीं हो सकता है सर। मैं कठोर शब्द से उसको निंदा करता हूँ। बाकी रहा, मैं सर आपके सामने, आपके माध्यम से देश के सामने सर एक तथ्य रखता हूँ सर। जिन्होंने रिमोट से सरकारें चलाई है, 2010 में 3 बिल आया था सर शिक्षा सुधार के लिए, उन्हीं की पार्टी के नेता आदरणीय कपिल सिब्बल साहब 3 बिल लाए थे, उसमें से एक बिल था एजुकेशन, उसमें एक बिल था प्रोहिबिशन ऑफ अनफेयर प्रैक्टिस बिल 2010, जिसकी उद्देश्य एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में माल प्रैक्टिस को बंद करना। सर मेरे सरकार की हिम्मत है, अभी अभी हमने पब्लिक एग्जामिनेशन की रेगुलरिटीज में बिल लाए, कानून बनाए। क्या मजबूरी था कांग्रेस पार्टी की, क्या मजबूरी था नेता प्रतिपक्ष की, उन्होंने उस बिल को उठा किया, किसके दबाव में उठा किए? क्या निजी मेडिकल कॉलेज की दबाव में, उनकी घुसखोरी की दबाव में उन्होंने उस बिल को उठा किया था? सच सुनने की सामने है, ये
मैं किसी की विद्वता पे प्रश्न नहीं उठाता हूँ, लेकिन सच 2010 में शिक्षा सुधार की बिल उन्हीं की सरकार ने लाया था, दबा में उन्होंने उल्लेख किया, ये हमको प्रश्न पूछते हैं। एक मिनट प्लीज, मैं सबको मौका दिया, सबको मौका दूंगा, एक मिनट माननीय सदस्य, प्लीज एक मिनट बैठिए, नो एक प्लीज बैठिए आप, पहली बार, हाँ एक मिनट, कल्याण जी प्लीज, कल्याण जी कल्याण जी प्लीज, कल्याण प्लीज एक मिनट, प्लीज एक मिनट सबको मौका दूंगा, एक मिनट प्लीज, एक मिनट। माननीय सदस्यगण, विषय महत्वपूर्ण था, मैंने सबको अलाउ किया, लेकिन एक बार इस सदन के अंदर ये सार्थक चर्चा होनी चाहिए, क्योंकि प्रश्न ये था कि परीक्षाओं के विषय के अंदर, और आप सबको पता है देश में अलग अलग राज्यों के अंदर भी अलग अलग दलों की सरकार रही, और उन अलग दलों की सरकार में आपकी भी सरकार रही, अन्य दलों की सरकार रही, वहाँ भी कई बार प्रश्न लीक हुए, प्रश्न पत्र लीक हुए और परीक्षाओं पर प्रश्न उठे। मेरे सवाल, एक मिनट मैं बता रहा हूँ, जिसको आप पूरी बात सुनिए मेरी, मेरा कहना ये है कि हम और उन राज, एक मिनट प्लीज बैठिए एक मिनट, नीट नहीं सारी, हमारा सवाल ये है कि हम यहाँ इसलिए चिंता के लिए बैठे हैं कि भविष्य में हमारे विद्यार्थियों के भविष्य पर कोई विषय न उठे, इसलिए किस तरीके का मैकेनिज्म डेवलप करें, परीक्षाओं का क्या बेहतर सिस्टम डेवलप करें, इसमें सबके सुझाव आए, ताकि भविष्य के अंदर, और उसके लिए जो उत्तम सुझाव हो सकते हैं सरकार भी उस उत्तम सुझावों को मानेगी, एक मिनट, लेकिन हम अगर सारे परीक्षाओं पर सवाल उठाएंगे तो कई राज्यों में कई दलों की सरकार है जो परीक्षाएं आयोजित करती रहती है, हम सारी परीक्षाओं पर सवाल उठाएंगे तो जो बच्चे उत्तीर्ण होते हैं उनके भविष्य पर और भारत की परीक्षाओं पर, भारत की शिक्षण व्यवस्थाओं पर पूरे विश्व में एक बहुत गंभीर असर पड़ेगा, जो सदन की चिंता का विषय है, और इसके लिए सभी राज्यों ने अपने अपने यहाँ कानून बनाए, संसद ने भी कानून बनाए, कानून बनाने के अलावा इस विषय के अंदर एजेंसी जांच कर रही है, कोर्ट निगरानी कर रही है, हमारा सवाल ये होना चाहिए कि हम कैसे सकारात्मक रूप से सुझाव देकर इस सिस्टम को और बेहतर कर सकते हैं, ये होना चाहिए, आरोप प्रत्यारोप से सदन नहीं है, आप बेहतर सिस्टम डेवलप करो, और कभी भी सारे एग्जामिनों पर सवाल उठाना सदन के लिए उचित नहीं है, ये सदन इसके लिए है भी नहीं प्लेटफॉर्म। नो क्वेश्चन नंबर 3, श्री डी प्रसाद राव, प्रश्नकाल में सबको सवाल उठाने दिया, और एक बार सवाल उठाने के बाद दोबारा नहीं उठाने दिया जाता, संसद नियम प्रक्रियाओं से चलती है और नियम प्रक्रियाओं से मैंने चलाया। श्री डी प्रसाद राव, प्रश्न नंबर 3, 9 नंबर से मैंने सदन की चिंता क्वेश्चन नंबर को बता दी है और आप सबको बता दिए। ऑनरेबल स्पीकर, थैंक यू वेरी, थैंक यू सो मच फॉर अलाउइंग मी टू स्पीक दिस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आई एम प्रसाद राव फ्रॉम चित्तूर कॉन्स्टिट्यूएंसी आंध्र प्रदेश। आवर बिलव्ड ऑनरेबल सीएम चंद्रबाबु नायडू गारु हैज रिक्वेस्टेड सब्सटैंशियल फाइनेंशियल सपोर्ट फ्रॉम द सेंटर टू हेल्प रिकंस्ट्रक्ट एंड रीबिल्ड द आंध्र प्रदेश। एक मिनट प्लीज, आप प्रश्न संख्या 3 है, पहले बोलो प्रश्न संख्या 3। क्वेश्चन नंबर 3, माननीय मंत्री जी कोई दिक्कत नहीं, सब सीधे पहली बार आए, अब माननीय प्रश्न पूछे प्लीज सदस्य। थैंक यू वेरी मच फॉर अलाउ मी टू स्पीक दिस वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ऑनरेबल स्पीकर,
This is Prasad Rao from Chittoor constituency, Andhra Pradesh. Our beloved Honorable CM Chandrababu Naidu Garu has requested substantial financial support from the center to help reconstruct and rebuild the Andhra Pradesh, which is facing acute financial challenges, stalled infrastructure projects. In this context, Honorable Speaker, I would like to know from the Honorable Minister about the centrally sponsored schemes and the projects that have been stopped or discontinued in the state of Andhra Pradesh, along with the reasons for the same. The current state of the stalled or delayed schemes in the state and the reasons behind the halting and slowdown of these projects. And the reply given to the question, the unutilized certificate was not furnished, it was a general reply. I request Honorable Speaker to furnish the utilization certificate for the funds allotted to the Andhra Pradesh for the last 5 years. Thank you very much. माननीय मंत्री जी, अध्यक्ष महोदय, माननीय सदस्य ने जो ये बताया है कि माननीय मुख्यमंत्री जी आए थे, मैं उनको बताना चाहता हूँ कि इस आशय का पत्र माननीय मुख्यमंत्री जी ने भारत सरकार को प्रस्तुत किया है और भारत सरकार की इस प्रकार के सभी अनुरोधों का परीक्षण कराने के बाद ही निमंत्रण